ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਹਰਜਿੰਦਰ ਵਾਲੀਆ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ। ਪਿਆਰੇ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਦਰਸ਼ਕ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਕਰ ਲਵੋ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੀ। ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਸ਼ੀਰ ਬਦਰ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਅਰ ਹੈ, ਸਿਆਸਤ ਕੀ ਆਪਣੀ ਅਲੱਗ ਇੱਕ ਜ਼ੁਬਾਂ ਹੈ, ਸਿਆਸਤ ਕੀ ਆਪਣੀ ਅਲੱਗ ਇੱਕ ਜ਼ੁਬਾਂ ਹੈ, ਜੋ ਲਿਖਾ ਹੈ ਇਕਰਾਰ ਇਨਕਾਰ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਿਉਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਸੁਣਾਇਆ, ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਜੇ ਇਸ ਨੂੰ ਲਿਖਣਾ ਹੋਵੇ ਸ਼ੇਅਰ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ, ਅਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਿਆਸਤ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਜਾਂ ਨਿੱਜੀ ਹਮਲੇ ਅਤੇ ਸਿਆਸਤ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਰਲਗੜ ਹੋ ਗਏ, ਇਹ ਕਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਚੱਲ ਪਏ, ਇਹਦਾ ਨਿਰਣਾ ਕਰਨੇ ਔਖਾ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਇਹ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਤੋਂ ਹੋਈ, ਜਾਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਕੀਤੀ, ਜਾਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਕੀਤੀ, ਇਹਦਾ ਨਿਰਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੁਛ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਅਤੇ ਬਿਕਰਮ ਮਜੀਠੀਆ ਦੋਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਸਹੀ ਨਹੀਂ, ਮਰਿਆਦਾ 'ਤੇ ਪੂਰੀ ਉਤਰਦੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਜਸਟੀਫਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਪਰ ਦੋਨੇ ਕਹੀ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕਰੀ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਕਹਿ ਇਹ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਧੀ ਬਾਰੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਭੈਣ ਬਾਰੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਤਨੀ ਬਾਰੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀਆਂ ਸੀ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਦੂਜੇ 'ਤੇ ਲਾਂਛਨ ਦੋਸ਼ ਲੰਘਦੇ ਸੀ, ਸਿਆਸੀ ਹਮਲੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਹੁਣ ਸਿਆਸੀ ਹਮਲੇ ਘੱਟ, ਨਿੱਜੀ ਹਮਲੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਤਾਜ਼ੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਪੰਡਿਤ ਨਹਿਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਡਿਪਟੀ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਦਾਦਾ ਜੀ ਸੀ ਬਿਕਰਮ ਮਜੀਠੀਆ ਦੇ, ਉਹ ਗਏ ਅਰਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਘੋੜੇ ਗਿਫਟ ਕੀਤੇ, ਬਹੁਤ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਕਿਤੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਘੋੜੇ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਮੇਰਠ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਘੋੜੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਜਾਂਦਾ ਮੇਰਠ, ਲੋਕ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਆ ਗਿਆ ਘੋੜਾ ਚੋਰ। ਉਹ ਸਾਰੀ ਕੌਮ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰਦੇ, ਪੂਰੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਨਾ ਲਪੇਟਦੇ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਸੀ। ਖੈਰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ, ਫਿਰ ਜਨਰਲ ਡਾਇਰ ਦੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਹੋ ਗਈ। ਜਨਰਲ ਡਾਇਰ ਬਾਰੇ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ 'ਤੇ ਅਟੈਕ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਨਾ ਜੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਇੱਕ ਬਿਕਰਮ ਮਜੀਠੀਆ 'ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤ 'ਚ ਰੋਟੀ ਦਿੱਤੀ, ਜਿਹੜੀ ਡਿਨਰ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਚੈਲੇਂਜ ਕਰਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੱਸੋ ਘੋੜੇ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਕੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਵਾਰਦਾਤ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ 5 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਦੱਸੂੰਗਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ 'ਚ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਇਕੱਲੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹੀ, ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਈ ਗੱਲਾਂ, ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਲੋਕ ਨੇ, ਆਮ ਘਰਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਲੀਡਰ ਬਣ ਗਏ, ਪਾਵਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਆ ਗਈ, ਇੱਕ ਮਾਸਟਰ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣ ਗਿਆ। ਇਹ ਗੱਲ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੰਨਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਬਣੇ ਨੇ ਨਾ, ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਜਾਂ MLA ਜਾਂ ਮੰਤਰੀ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦੋਰਾਵਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਦੋਰਾਵਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਹਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਆਈ ਇਹਦੇ 'ਚ, ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਸਮਝਦੀਆਂ ਸੀ,
उन्होंने किया कुछ नहीं, मतलब जे उन्होंने हालात इस तरह के पैदा ना किए होंगे, जे करप्शन इन्नी ज़्यादा ना होंगी तो लोगों ने इन्हों नहीं जिता सी नवी पार्टी जिंद कोई खास विचारधारा ज कोई पैसा भी नहीं सी। असल जो ये गल होंगी है ना भी आम आदमी पार्टी जित गई, मैं कहना भी थोड़ा जहा फर्क पा लीए, कांग्रेस से अकाली हार गए कह लो पिछली इलैक्शन, ये जो दोनों हार गए तो अपने आप ही इन्होंने जितना सी। खैर आप गल जी कर रहे थी हूँ वह जवाब मैं बिक्रम मजीठिया की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा सी। देखो एक तो गल ये स्पष्ट है कि बिक्रम मजीठिया श्रोमणी अकाली दल के पिछों एक अजिहा लीडर उभर रहा जा उभर चुकया तक कि जड़ा ये विरोधी धिर वजों आवाज़ बनता है, ये गल तो बननी पो बुलारा भी वधी है और बड़ी गल है कि जदों की टीम जा आप सबूत कट्ठे करता है और दूजे पासे सत्ताधारी धिर सचमुच कचहरी खड़ा कर लैंदा है, जवाब नहीं होंगे कई बार सत्ताधारी धिर कोल। सुल्तानपुर लोधी वाली गल आप हम देखी जो उदू पहले माइनिंग देखी जी ईडी की जमीन जगदीश भोले वाली तो यह सारे चो सबूत कट्ठे करके जो उदू पहले चरजीत चन्नी के भांजे वाली गल की कोई विरोधी धर नूं पैंदा बुरी तरीके नाल। हुण उहदा इक तां इह फैक्टर लगता कि मान साहब नूं ठिठ कर रहा है, मान सबूतों के नाल कर रहा है। सुल्तानपुर लोधी की सी कि आ तिने मुंडे जी आ देख लो तो हरिमंदर साहब च सीसीटीवी की देख लो ये तो मत्था टेक रहे ने, तुसीं इन्हां दे केस किवें बनाते, ये तो उत्थे हाजिर ही नहीं सी। इस तरह के सबूत वह पेश कर दिंदा है जिहड़ी जमीन दी ईडी दी उहदा भी सबूत जमीन ते जाके पेश कीता। तो इस करके सब तो ज़्यादा ठिठ मान साहब कहने भी ने भी दो तीन बंदे ने जोड़े ये करते हैं, एक तो जेल च किया होना तो जमानती हुई सुखबीर सुखपाल सिंह खैरा, दूजा जिक्र बिक्रम मजीठिया बारे कई बार किया। हूँ जो बिक्रम मजीठिया ने कहा उन्हें भी हद ही करती, उन्हें शराबी पहला भी बहुत फर्क है, मतलब वो माँ की सहु खा के गल करना ये बंदे का की है, बार भी पास कराता सी मास्टर ने तो फिर ये कहता मास्टर महिंद्र बारे मेरे को जानकारी है मैं फिर तुम फिर दसूँ, फिर कह दिता जी ये बल्टोवा साहब दसनगे साढ़े को बड़ा कुछ है दसन य सारिया गल मतलब तुम निजी उदी धी बारे मतलब कहना मतलब इस तरह वो पिछे फिर है जोड़ा जीता मोड़ा वाला है जरा गर उन्होंने पत्नी का नाम आया समन कहते आया जी गरीब कौर उसे भी लाते ने भी किने भेजे मीडिया एडवाइजर है मान साहब का, उन्हें लोगों ने जाके भी ये खबर लाओ। इस किस्म दलते ने और फिर मैं जो देख रहा उन्होंने ये सारे चाहे तो सुल्तानपुर लोधी का मसला है चाहे ये मसला इनू वह जोड़ देंगे ने सिखी नाल, वह कहते हैं देखो उत्थे भी गुरु घर की बेद भी की है, इतने कहते हैं जी तुम सारे सिखा जो कहने भी सिख न जरा घोड़ा चोर कहते हैं सारे सिख कौम बदनाम कर दो, तुम आप की हो तुम दारू पी के गुरु घर जाने हो, तुम गुरु ग्रंथ साहब के ब्याह दिन तलाशी ली ये हो सकता प्रोटोकॉल च गल हो भी जो भी अंदर जाता है सीएम ऑफिस उदो जो गुरु ग्रंथ साहब की सवारी आई उदो तलाशी ली गई होगी। तो ये फिर वो आपके दादे दिया गल कि मेरे दादे ने तो एयरफोर्स से लड़ाइया लड़िया वो यार मार्शल अर्जन सिंह का साथी सी सारिया गल फिर तीन बारी कितने कि रिकॉर्ड है थोड़े को कि उन्होंने कढ़िया गया, तुम दो बारी एम पी रहो तीन बारी एम पी रहे मेरी एक बार हूँ मेरी पत्नी है तीन बार मैं असी चार बार लगातार जिते हैं तो थोड़ी नेरी च जिते हैं जो आम आदमी पार्टी की नेरी चल रही थी उन्होंने सारे आप गल यानी गल तो रिकॉर्ड च है 1952 तो लैके 1962 तक सुरजीत सिंह मजीठिया डिफेंस मिनिस्टर रहे हैं। तो मैं लगता कितने ना कि शायद मान साहब को यह लगता भी एक बार छोटी जी छड़ दो उदू बाद रौला पी जाता है, ये बहुत बार पहला भी करते हैं अपन ने गोल्डी बराड़ बारे क्या मैं कहते बड़ी जिम्मेवारी भाषण देंदे हुए गुजरात कहते मैं कह रहा है मुख्यमंत्री पंजाब का कि जी उन्होंने फड़ लिया ना उन्होंने फड़ना ना वह कोई फड़न का मतलब सी। तो फिर जी इतों तक भी आप नहीं बोले लेकिन वीडियो चलाती है सिमरजीत सिंह मान की तो फिर कहता उत्थे मान साहब कह रहे हैं भगवंत तो दिल्ली का टट्टू है तो मतलब उन्होंने फिर लोगों मतलब इस लैवल तक भी चले जाते हैं। जी साडे सियासतदानां नूं होया की है कोई मर्यादा नहीं रख रहा
कोई एक दूजे ते जिस तरह के लांछन ला रहे हैं। पर मैं तो जी गल कहोगे जी बहुत सारिया गल् मैं नहीं इदू ज़्यादा जे मैं ही दसने शुरू करती हाँ भी वह एक दूजे को यह कहते हैं फिर मेरी मर्यादा जी है ना वो नहीं रहनी। मैं यही कह सकता भी एक दूजे को गलत कह रहे हैं। हाँ मैं सवाल जरूर खड़े कर सकता थोड़े वालों वो ये है कि सानू की फायदा है सारिया गलों का सानू तो यही दस दो कि ये सानू रुजगार मिलू कि साढ़े बच्चे विदेश जानू फट जाएंगे कि ये नशे जड़े ने वो खत्म हो जाएंगे जे थोड़ी यह लड़ाई जी चल रही है नशा तो कोई असर पवेगा माइनिंग रुक जू पंजाब जोड़ा करजा लै रहा है वह बंद हो जूगा पंजाब जिन्ना करजई है वो सारा कुछ ठीक हो जूगा या आपस थोड़िया इस तरह दलों के नाल दस दो ना जोड़े पंजाब के बुनियादी मसले ने वो हल हो जाएंगे। एस वाई एल का साडा पानी जोड़ा सुप्रीम कोर्ट च भी साढ़े खिलाफ जा रही है गल वो ठीक हो जूगी ये चंडीगढ़ पंजाब में मिल जूगा पंजाबी बच जूगी ये साढ़े मसले होर ने सलझा सानू तुसी होर पासे रहे हो लोगों तुसी ऐना ना इन्ना ना मूर्ख समझो कि तुसी असी यही खबर ले जाइए तो उदू बाद गल करिए चाहे कोई भी है चाहे सत्ताधारी तेरा चाहे विरोधी तेरा है उन्हों ये गल समझनी चाहिए है। लोग हुण सियाने हुंदे जा रहे ने और मैं यकीन नाल कहना अगली इलैक्शन तो पहला लोग होर सियाने हो जाएंगे लोग हर चीज़ का निर्णय करेंगे कौन करप्ट है कौन नहीं किने काम किया दिलों किया नहीं किया तुसी चाहे जिन्हें मर्जी जज्बाती भाषण दे दो असैम्बली भी मेरा नार्को टैसट करा लो लोगों के कोल आपदी मशीन है वो सब दे टैसट करी जाते हैं लगातार करी जाते हैं। पर हाथ जोड़ के बेनती है कि तुसी शब्दों की मर्यादा का जो पालन करो तो चंगी गल है नहीं तो फिर आ कुछ चल ही रहा है चलता रहूगा। अज इन्ना ही मिलते हैं एक होर नवी वीडियो के नाल बहुत बहुत शुक्रिया।